लगातार जंगल में फैल रही आग के कारण ग्रीस के लोग अपने घरों से पलायन कर रहे हैं। ये वाइल्ड फायर यूं तो गर्मी के समय में आम होती है, लेकिन पिछले कुछ समय से यह बहुत अधिक बढ़ गई है। गर्मी के समय में जब पेड़ों की पत्तियां और टहनियां सूखी होती हैं, तो यह आग आसानी से लग जाती है। आकाशीय बिजली गिरने से या किसी अन्य तरीके से यह आग लग सकती है। इस आग से जहां तक एक तरफ वातावरण में काला धुआं और कार्बन रिलीज होता है, वहीं दूसरी ओर पृथ्वी में पोषक तत्वों की कमी भी इस आग की वजह से पूरी होती है। अतः इकोलॉजिकल सक्सेशन में इस आग का एक महत्वपूर्ण योगदान होता है। पिछले कुछ समय में ग्रीस में तापमान में अप्रत्याशित वृद्धि हुई है, जिसके कारण वाइल्ड फायर वहाँ एक समस्या बन गया है। आईपीसीसी की लेटेस्ट रिपोर्ट में भी इसी ओर इशारा किया गया है। दोस्तों, करंट अफेयर्स से संबंधित इसी तरह की लेटेस्ट जानकारी प्राप्त करने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए तथा बेल आइकन को भी प्रेस कीजिए।